पंछियों की कुछ ऐसी आवाज है जो आपको मरने से पहले एक बार जरूर सुनना चाहिए। बिना सुने तो मर ही मत जाना। सबसे पहले कॉमन पुटू, जो ऐसी दिखती है कि पेड़ के लकड़ी पर बैठे तो पता भी ना चले कि वहाँ पर एक पक्षी बैठी है, जिसकी आवाज अगर रात में कहीं जाते वक्त सुन ली तो जो कि जान ही निकाल देगी, जो कि ये है। नेक्स्ट ब्राउन सिकल बिल, जिसकी बोली बंदूक की गोली। नेक्स्ट हेलमेटेड हॉर्नबिल,